मिनरल वाटर कितने का है ले लेते हैं। ये वाला ठंडा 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 पानी ये है ब्लू माई। ये साथ ही इसकी कंपनी है, साथ ही ये डिलीवरी करके जाते हैं। VIP माहौल है भरे इस वास्ते ना से कि इतना खड़े होंगे लेडीज़ और अच्छी गल करनी कि कहीं लेडीज़ की वीडियो आ गई है। बाकी VIP माहौल है दोस्तों। हर कोई खुशी खुशी नाल खेडदा कुददा वधे। ठंडी आ गई है, मौसम छा गया VIP है। शाम का मौसम भी था ना बिल्कुल VIP थी मैंने महसूस ना कर तो सारा महक कहनी तकरीबन शोर आंदा हुआ उसी तो इंशाल्लाह मिलते अगली वीडियो। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? सेट उम्मीद करता सारे फिर ठीक हो। सलामत रखे। बहुत डी के बाद मिलते प्यूँ एक कराची दरबार रेस्टोरेंट बड़ा VIP रेस्टोरेंट है पूरी दुबई के क्या पूरी दुनिया के। अल्लाह मौला तक सलामत रखे। मौसम ठंडी थी नहीं है, बड़ा मज़ा आता है दुबई के। काफ़ी डी थी गया सके दोस्तों हेलो है गप शप ला गिनू बिया ठीक हो। सोमेन का सारे बिरा ठीक हो। अल्लाह मौला तक सलामत रखे। असा सटवाने इतना मशीन तो मोबाइल है बैलेंस दे दू है जा कह नहीं तो कोई डूदा नज़ारा दिखा चुना रोड का पे VIP रोड है। शाम का मंजर है माशाल्लाह। ये भी ये देखो ये कराची दरबार रेस्टोरेंट पर मार्केट में इधर थोड़ा बैलेंस डालेंगे। अल्लाह खैर करें इंशाल्लाह। ये पाकिस्तान वाली जनजग नहीं है, इधर VIP माहौल होता है।